नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर डी के भारद्वाज। दोस्तों, खांसी से हो चुके हैं आप काफ़ी परेशान और कई कफ सिरप का कर चुके हैं इस्तेमाल, एलोपैथिक दवाइयाँ भी हैं फेल। तो मैं आपको एक घरेलू नुस्खा बताने जा रहा हूँ। इसके इस्तेमाल से आप निश्चित रूप से आराम पा लेंगे। 1 कप ब्लैक कॉफ़ी बना लीजिएगा, उसमें चीनी और दूध कुछ नहीं मिलाना है, सिर्फ 1 चम्मच शहद की मिला लीजिएगा और 1 चुटकी दालचीनी की डाल लीजिएगा। इसको गरम-गरम इस्तेमाल कीजिएगा। निश्चित रूप से आप अपनी खांसी से पूरी तरह से मुक्ति पा लेंगे। चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।